अजय जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। बहुत ही प्यार से भी लिखे हैं शायरी को, चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं हम। अजय जी, काश तुम समझ सकते मोहब्बत के उसूलों को, कि काश तुम समझ सकते मोहब्बत के उसूलों को, किसी की सांसों में समा कर इसे तन्हा नहीं करते, इसे तन्हा नहीं करते। आई लव यू अजय जी, बहुत याद आ रही है जी आपकी, पर पता नहीं आप किस दुनिया में खो गए हो।